अमेज़न रेन फॉरेस्ट के जंगल में एक ऐसी नदी है जिसका टेम्परेचर लगभग 110 डिग्री सेल्सियस है, जिसमें कहीं ना कहीं पानी उबलता हुआ दिखाई देता है। यहाँ का पानी बहुत ज्यादा गर्म होता है। यहाँ के जो आदिवासी जनजाति के लोग रहते हैं, अगर इनमें किसी वासी की मौत हो जाती है तो उस बॉडी को जलाने और दफनाने के बजाय इस नदी में बॉडी को डाल देते हैं। इस नदी के आसपास कोई भी जीव जंतु नहीं जाते। इस नदी का पानी इतना गर्म क्यों होता है, इस बारे में आज तक कोई नहीं जान पाया। यहाँ के कुछ जनजातियों का मानना है कि इस नदी को स्वर्ग का द्वार भी कहा जाता है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट में ऐसे ना जाने कितने रहस्य हैं जो कि आज तक वैज्ञानिकों को पता नहीं चल पाया।